नमस्कार दोस्तों, देखिए ट्रेन के द्वारा कैसे पर्दे को रात को दिखाया जा रहा है, हैंग कर रहे हैं। बिल्कुल प्रॉपर सेंटर में पट्टे से बांध के दोनों तरफ रस्सी लेके बैलेंस बना के ऊपर उठाया और सेफ्टी का भी ख्याल रखा। बहुत ही अच्छा अरे गोल को चेक करिए लाए बच्चा नहीं ना यहाँ से बच्चा है नहीं तो नहीं जाना थी तो बताया पहले में जाना नहीं कोई बच्चा नहीं चालू है। हाँ लाइट नहीं लगा चालू है।